हेलो हाय नमस्ते देखता समस्ते आज ब्लॉग को स्वागत करुच्छे आपने केमती अच्छा आशा कर निश्चय भल थे सेमती भल था मुझे भल अच्छी तो चलतु आज ब्लॉग टी स्टार्ट करवा। तो आम फाइनाली पूरा माछ धरवाई आसचु पूरा सकाल सकाल वर्षा होगा जोरजार। तो पाखरे देखिपे जमी रे पूरा पानी फुल है लगी। तो पानी फुल पूरा माछ गुड़ा भी नदी पूरा छड़ी है। तो ये माछ धरवा आम आपण मैंने एमती वीडियो बन रुहतु आपण मजा आसो। तो चलतु आ डेरी कहीं तो देखिपे पूरा वर्षा हो गला ना पूरा पाग पूरा मस्त देखा पानी फुल हो जाए पूरा पूरा पानी फुल पूरा अलग प्रकार मजा लगे। आउ सप्ताह वर्षा हो गले पूरा आईगुड़ाक आ रही सब पूरा फुल हो लगे। तो देखिपे बैग थुआई लगे से माछ आम पाइचु माने गोटे 200 ग्राम हम तो ये जस्ट आसना वो देखा ये देख देखने माछ सब देख पूरा नदी माछ लगे कौ माछ कहीपर देखु पूरा आज किना चुबा आवाज लगे। तो आपण मैंने एमती बन रुहतु मजा नियंतु लगे आम भी मजा नौ मैंने देखिए मजा नि लगे यहाँ देखिए माछ बड़ लगे दी टाइम बड़ माछ बाकी सब यही साइज बुझीपारे कौ साइज कहले यही साइज। तो ये आ गोटे जाल पड़ा। तो देखो गोटे कथा कौन ना भाई पकाउछन्ति जाल किंतु माने वीडियो सामने आसी माने आसिया को से मान चाहूना लगे माने ताको लाज लग जाउछि। तो देखंतु पूरा गोटे जाल रे एका माडरे पूरा माने बड़ माछ अपेक्षा छोट माछ खाइया भल लगे देखु लगे माने तोरे पकेले 3-4टा बाज जाऊँ। तो माछ दौर दौर हठात किना खरा हो गला। तो देखो माछ ए बारिया कष्ट कर कहीं मेघुआ मेघुआ पाग थिला ना तो से समय टे दौरिया को सुविधा होता। तो ये हठात किना खरा हो गला तो माछ दौरिया भी कष्ट हो। तो ये देखा 2-3 थर पकई देखा जाल तो मिलुचन तो ये धरवा नचेत गादा पदा करके पड़ेब लगे। तो आगे कौन हो देखा तो देखिपे पूरा गोटे जाल पड़ी है कि माने एमती गोटे 4-5टा पकईबू आपर मिलुचन तो भल कथा ना चू मारदेवा कड़े घर को। तो देखा से लगुंट कि ना। तो आउ गोटे जाल पड़ा पर देखु पूरा कंकड़ा पड़ी कंकड़ा पूरा लग जाइए या छाड़देवा देखा ए कामुड़ी दौला लगी। तो देखी नेबा A few moments later. तो नदी कूल पूरा पूरा पहुँचलु पूरा नदी कूल रे। तो देखिपे के मस्त लगुच है ये गोटे जाल बिछेलु से गुड़ा ए काटदेवा। तो तापर आम ड्रेस पेंट कल गाधेबा राति पकई देलु जालटा माने जो सीधा सीधा पकाते से जालटा पकईलु माने यही साइज गोटे मिलता लगी पूरा जाल
तो आउ माने बेसी राति रे पानी बेसी केतळे बढुची केतळे कम हो जाउची माने जणा पड़नी है लागे तो असुविधा कौन ना माने को पानी हठात किना पड़े आसला जाल भलसे आम सेफ्टी नौला माने आमर जो बाड़ी फाड़ी दे नु साइड रे तो गोटे साइड रे पूरा जालटा को ये करदेला तो देखिपे कु अवस्था है माने या पूरा सजाइक पड़ो लगे या खरार सुखे देले छाड़ा भी सुविधा हो देखु पूरा तले देखिपे पूरा केते कादो हो जाइए मु कर लगी कहीं नु मु कर पूरा माने वर्षा पकई देना टे सकाल सकाल सब कादो हो जाइए तो पूरा ये ड्राइव मारा को मजा लगे तो देखा मजा नेबा खेलवा तापर जीवा तो गाइस हेबे कादुरे टिके मजा नेबा है लगी तो देखा केमती मजा लगुच पूरा देखा माछ गुड़ा केते सब माने केते मिली भल सफा करी पूरा घरे नहीं पूरा हा हा बनवा लगी एबे गाधेवा मजा नेबा आप वीडियो देख देख मजा नियंतु एपड़ा में भी मजा नछु तो चलतु एबे माछ गुड़ा सफा कर कंकड़ा पूरा देखु मान भावतु नहीं जो 3टा गोड़ अच्छे लगे सब बांधी देती होला लॉक चाबी चाबी तो गाइस देखंतु पानी पूरा आमर गादा पादा सब सरीगला तो एबे आम घर को जीवु घरे टिके भोक भोक लगला ना टिके सकाल जहाँ थी सब खाईदेवा टिके तो चलतु आज ब्लॉग टी लगला भल लगे शेयर कमेंट सब्सक्राइब अच्छी जहाँ जहाँ सब अच्छी नहीं कि सब दबे देवे ठीक अच्छे तो चलतु नेक्स्ट ब्लॉग देखा।